सोनपुर एक छोटा सा गांव था, एक शांत जगह। वो एक बहती हुई जेंटल नदी के किनारे बसा था। हरी भरी फसल के खेत दूर दूर तक फैले हुए थे। ऊंचे स्ट्रॉन्ग पेड़ गांव के बॉर्डर के पास खड़े थे। वहां सबकी लाइफ बहुत सिंपल और काल्म थी। लोग दिल के अच्छे थे और ज्यादातर कंटेंट रहते थे। वो मिट्टी के बने छोटे साफ सुथरे घरों में रहते थे। चिड़ियां हर सुबह अपने मीठे गाने गाती थीं। कई तरह के एनिमल्स भी सोनपुर में रहते थे। गायें ठंडी छांव में धीरे धीरे जुगाली करती थीं। चंचल बच्चों वाली बकरियां हरे मैदानों में मिमियाती थीं। घनी पूंछ वाली स्क्विरल्स पेड़ों पर ऊपर नीचे फुदकती थीं। ज्यादातर एनिमल्स यूजुअली अपने जैसों के साथ ही रहते थे, ये सच है। डॉग्स कभी कभी कैट्स का पीछा करते थे, जैसी उनकी हैबिट होती है। लेकिन रियल ट्रबल या ज्यादा देर तक गुस्सा बहुत रेयर था। वो सब ज्यादातर एक साथ पीसफुल अनडिस्टर्ब्ड लाइफ जीते थे। इसी गांव में शेरू नाम का एक गुड डॉग रहता था। वो बॉडी से स्ट्रांग और स्पिरिट से काफी ब्रेव था। उसके फर का रंग अच्छी जमीन जैसा वार्म था। उसकी आंखें ब्राइट थीं और उनमें काइंडनेस चमकती थी। शेरू अपनी ह्यूमन फैमिली के लिए बहुत लॉयल था। वो उनके छोटे से घर की बड़े केयर और अटेंशन से रखवाली करता था। वो गांव के कई बच्चों का एक चीयरफुल फ्रेंड भी था। उन्हें धूल में उसके साथ सिंपल गेम्स खेलना बहुत पसंद था। वहां मिन्नी नाम की एक लिटिल कैट भी रहती थी। वो ताजे दूध के कटोरे जितनी सफेद थी। उसकी आंखें धूप में चमकते हरे ज्वेल्स जैसी थी। मिन्नी पैरों में क्विक और बहुत प्लेफुल थी। उसे फूलों के बीच साइलेंस में कलरफुल बटरफ्लाइज का पीछा करना बहुत पसंद था। वो अक्सर वार्म छतों पर चुपचाप बैठी रहती थी। वहां से वो नीचे की बिजी वर्ल्ड को देखती रहती थी। सोनपुर में डॉग्स और कैट्स दूसरी जगहों की तरह यूजुअली मिक्स नहीं होते थे। एक सनी और ब्राइट सुबह शेरू डॉग ने मिन्नी कैट को देखा। मिन्नी अनफॉर्चुनेटली एक कांटेदार डेंस झाड़ी में फंस गई थी। वो धीरे धीरे रो रही थी। उसका छोटा सा बॉडी डर से भरा हुआ था। शेरू बहुत जेंटली बिना किसी साउंड के उसके पास गया। उसने केयरफुली अपने मुंह से नुकीले कांटों को हटाया। मिन्नी फाइनली फ्री हो गई और उसने सरप्राइज से शेरू को देखा। ये उनकी डीप फ्रेंडशिप की अनएक्सपेक्टेड शुरुआत थी। एक ऐसी फ्रेंडशिप जिसे गांव में किसी ने कभी देखने की उम्मीद नहीं की थी। जल्द ही शेरू और मिन्नी ऑलमोस्ट हमेशा साथ देखे जाने लगे। वो चौड़े हरे खेतों में हैप्पीली खेलते थे। शेरू मिन्नी के लिए फेंकी हुई छोटी बॉल का धीरे धीरे पीछा करता। मिन्नी अपनी बारी में शेरू की हिलती हुई टेल पर प्लेफुली पंजा मारती। कभी कभी वो अपना सिंपल फूड एक ही बोल से शेयर भी करते थे। दूसरी बार वो बस चुपचाप साइड बाय साइड बैठकर पीस एंजॉय करते थे। उनका स्पेशल बॉन्ड हर गुजरते दिन के साथ स्ट्रॉन्गर होता गया। उन्हें एक दूसरे के पास रहने में ही ग्रेट और सिंपल हैप्पीनेस मिलती थी। सोनपुर गांव में रहने वाले दूसरे एनिमल्स बहुत सरप्राइज थे। उन्होंने पहले कभी ऐसी अनयूजुअल चीज नहीं देखी थी। एक स्ट्रॉन्ग डॉग और एक लिटिल कैट बेस्ट फ्रेंड्स बन गए। कुछ ओल्डर एनिमल्स अक्सर धीरे धीरे अपना सिर हिलाते थे। ये बिल्कुल नेचुरल नहीं है, वो आपस में विस्पर करते थे। डॉग्स और कैट्स तो दुश्मन होते हैं, कंपेनियंस नहीं। लेकिन शेरू और मिन्नी ने इन बातों की केयर नहीं की। उनके हार्ट्स एक दूसरे के लिए सिर्फ अफेक्शन और वार्मथ जानते थे। उनकी यूनिक फ्रेंडशिप एक जेंटल वार्म लाइट की तरह थी। वो सभी विलेजर्स को देखने के लिए ब्राइटली चमकती थी। शेरू हमेशा लिटिल मिन्नी के लिए बहुत प्रोटेक्टिव रहता था। मिन्नी बदले में पूरे दिल से शेरू पर कंप्लीटली ट्रस्ट करती थी। उन्होंने अपने आसपास सबको दिखाया कि ट्रू केयर का क्या मतलब होता है। उनके दिन सिंपल शेयर्ड जॉय और कंफर्ट से भरे होते थे। उन्हें एक दूसरे को समझने के लिए किसी वर्ड्स की जरूरत नहीं थी। उनके हार्ट्स प्योर लव की वही क्वाइट लैंग्वेज बोलते थे। एक लेट आफ्टरनून साफ नीला आसमान अचानक बहुत डार्क हो गया। बड़े एंग्री लुकिंग क्लाउड्स बारिश से भरे हुए जल्दी से ऊपर जमा हो गए। एक स्ट्रॉन्ग पावरफुल हवा बहुत जोर से चलने लगी। वो गांव के ऊंचे पेड़ों के बीच से भूखे भेड़िए की तरह गरज रही थी। फिर हेवी कोल्ड बारिश मूसलाधार बरसने लगी। उस दिन सचमुच टेरिबल और फ्राइटनिंग तूफान था। हर कोई ह्यूमंस और एनिमल्स दोनों सेफ जगह ढूंढने के लिए भागे। पूरा गांव अचानक एक चिलिंग डर से भर गया था। मिन्नी द लिटिल कैट नदी के किनारे हैप्पीली खेल रही थी। फियर्स तूफान इतनी तेजी से आया कि वो एस्केप नहीं कर पाई। उसने जल्दी से अपने घर की तरफ वापस भागने की बेस्ट कोशिश की, लेकिन स्ट्रॉन्ग हवा ने उसके स्मॉल बॉडी को इधर उधर धकेल दिया। एक बड़े पेड़ की ब्रांच जोर से टूटी और ऑलमोस्ट उस पर गिर ही गई थी। उसने कुछ पत्थरों के नीचे एक स्मॉल डार्क होल ढूंढ लिया।
लेकिन बरसती बारिश उसे कोल्ड पानी से भरने लगी। मिन्नी ट्रैप्ड थी, ठंड से कांप रही थी और वेरी वेरी स्केर्ड थी। शेरू द ब्रेव डॉग अपने वार्म कैनल के अंदर सेफ था, लेकिन वो जानता था कि उसकी डियर फ्रेंड मिन्नी उसके साथ वहां नहीं थी। उसे अपने दिल में एक डीप और हैवी वरी बढ़ती हुई महसूस हुई। वो जानता था कि उसे अपनी बिलवड फ्रेंड को ढूंढना ही होगा। बादलों की जोरदार गड़गड़ाहट और फीड्स बरसती बारिश के बावजूद शेरू बाहर भागा। उसने गरजती हवा में जोर से मिन्नी का नाम बार्क किया। उसने हर जगह उसे सर्च किया। उसका लॉयल हार्ट कंसर्न से धड़क रहा था। मिन्नी के लिए उसका डीप लव किसी भी डर से ज्यादा स्ट्रांग था। शेरू ने एक फेंट टाइनी मियाओ को फॉलो किया जो उसे मुश्किल से सुनाई दी थी। उसने फाइनली मिन्नी को तेजी से बाढ़ आती नदी के पास ढूंढ लिया। वो बुरी तरह शेकिंग कर रही थी और बहुत वीक और स्मॉल लग रही थी। शेरू जेंटल केयर और सॉफ्ट विंपर्स के साथ उसके पास पहुंचा। उसने उसे सॉफ्टली ज्यादा सेफ और ऊंची जमीन की ओर नज किया। फिर उसने बहुत केयरफुली उसे अपने मुंह में उठाया। वो उसे पूरे लंबे रास्ते वापस घर सेफ्टी तक ले गया। वो उसके पास ही रहा, अपने बॉडी से उसे गर्मी देता रहा। अगली ही सुबह ब्राइट सूरज फिर से वार्मली चमक उठा। बड़ा फ्राइटनिंग तूफान फाइनली पूरी तरह से गुजर चुका था। सोनपुर गांव वेट और थोड़ा मेसी था, लेकिन हवा सांस लेने के लिए वंडरफुली फ्रेश और क्लीन थी। एनिमल्स धीरे धीरे अपने सेफ शेल्टर्स से बाहर निकले। उन्होंने शेरू और मिन्नी को चुपचाप साथ बैठे देखा। मिन्नी सेफ एंड साउंड थी, शेरू से सटकर बैठी थी। इतने टेरिबल डर के बाद वे दोनों काम और बहुत पीसफुल लग रहे थे। गांव के दूसरे एनिमल्स ने उन्हें साइलेंस में देखा। उन सब ने शेरू की ग्रेट और सेल्फलेस ब्रेवरी देखी थी। उन्होंने देखा कि कैसे उसने अपनी प्रीशियस लाइफ को रिस्क में डाला था। उसने यह सब अपनी लिटिल कैट फ्रेंड मिन्नी के लिए किया था। उन्हें अपने पहले के डाउट्स और अनकाइंड विस्पर्स याद आए। अब उन्हें खुद पर थोड़ी अशेम्ड महसूस हुई। शेरू के करेजस एक्शंस ने